Subscribe and turn your notifications on. हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और फिट फाट होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है कॉकटेल की मैं पेयरिंग वापस से कर रहा हूँ, तो वीडियो एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा। चलिए शुरू करते हैं। व्यूअर्स, आप देख सकते हैं इनको मैंने पहले अलग अलग करा हुआ था, तो एक दो दिन से मैंने इनको मिला दिया है। और जो मैंने एल्बिनो जो पेयर लिया था, क्या आप ये देख सकते हैं, ये वॉलेट का सेपरेट है, वॉलेट के अंदर से निकला हुआ है। जब इसके अंदर ब्लू ब्लू शेड आ रहा है, तो जब ये ब्रीड करेगा तो इंशाल्लाह ये वॉलेट के बच्चे भी निकालेगा। आप देख सकते हैं ये मैंने अभी इसको अलग ही रखा हुआ है, बाकी मैं इसको ऊपर रख दूंगा। बाकी जो मैंने कॉकटेल है जो नीचे रखा हुआ था, ये पेयर जो कॉकटेल का, इसको मैं ऊपर ही शिफ्ट कर रहा हूँ, क्योंकि नीचे ये बहुत तंग हो रहा था। और ये कॉकटेल आपको पता है कि सुनसान जगह पे रहता है, मतलब इस जगह पे रहता है जहाँ पे कोई आना जाना किसी का हो नहीं इतना, और ये उस जगह बहुत अच्छी ब्रीड करता है। तो मैंने सोचा है कि मैं इस कॉकटेल को मैं इधर ही रख रहा हूँ और यहीं पर मैं मटकी लगा दूँगा। मैं आप देख सकते हैं मैं मटकी भी लेकर आ गया हूँ। और आप की जो कॉकटेल की जो मटकी होती है थोड़े बड़े साइज़ की होना चाहिए। और बाकी इसको बांधते हैं और इसको अटकाते हैं। जैसे बजरी की जो मटकी होती है, हम तो इसको अटका देते हैं, इसको हमको बांधना पड़ता है क्योंकि ये थोड़ी भारी मटकी होती है। इसको बांधेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अगर आप अटकाएंगे तो गिरने का बहुत खतरा होता है। तो मैं इसको अलग करूँगा और ये सारे जो बच्चे हैं पकड़ के मैं इसको इस पिंजरे में डाल दूँगा और कॉकटेल को मैं ऊपर शिफ्ट कर दूँगा। तो चलिए। आप देख सकते हैं मैंने सारे जो पट्टे निकले हुए जो सारे अलग कर दिए। अब सबसे पहले इसमें एक है मटकी लगानी है। मटकी आप देख सकते हैं, और बिल्कुल सही तरीके से लगानी है मटकी, जैसे मैंने नीचे लगाई भी थी उस तरीके से लगानी है। आप देख सकते हैं मैंने इनकी पेयरिंग कर दिया। अब इंशाल्लाह मैं स्टिक जो है थोड़ी मोटी वाली लगाऊंगा, क्योंकि ये बजरी की स्टिक है, क्योंकि इनमें थोड़ी पतली होती है। अभी मैं थोड़ी मोटी वाली स्टिक लगाऊंगा और मटकी वगैरह सेट कर दी। इधर ये है कि कोई तंग करने वाले इनको है नहीं, क्योंकि नीचे तो आना जाना लगा रहता है लोगों का, तो इस वजह से मैंने इधर कर लिया। इंशाल्लाह इस बार ब्रीड करेगा और बहुत अच्छे बच्चे निकालेगा इंशाल्लाह। तो एक बार बहुत लोग कह रहे होंगे कि ये अंडे ख़राब कर रहा है, तो मैंने इसको सेल क्यों नहीं करा। तो गाइस ये मैंने काफ़ी टाइम से मैंने रखा हुआ है इसको, तकरीबन मेरे पास 5 से 6 महीने हो चुके हैं। मैंने इसको पट्टे लिए थे किसी से मार्केट में, तो इसको मैंने 6-7 महीने इसको पाला है। उसके बाद इसने अंडे दिए थे पहली दफ़ा, तो उसमें से बच्चे नहीं निकले, क्योंकि कॉकटेल जो है फर्स्ट ब्रीड काफ़ी दफ़ा ख़राब कर देता है। आपको भी पता होगा कि आपने अगर किसी ने पाले हैं तो कॉकटेल जो है फर्स्ट या सेकंड जो ब्रीड होती है वो ख़राब करता है, उसके बाद जो ब्रीड है वो अच्छी करता है। तो ये और ये कि ये काफ़ी पूरे साल ब्रीड करता है, ये नहीं कि ये सर्दियों में ब्रीड करता है। अगर किसी के पास सेट हो जाए कॉकटेल का पेयर तो ये पूरे साल ब्रीड करता रहता है, और ये तकरीबन बच्चे भी 4-5 बच्चे निकालता है।
और काफ़ी लोग पूछ रहे थे यार मेरे कॉकटेल जो है पेयर नहीं बना रहे क्या करूं। तो गाइस मैंने तकरीबन इनको 6-7 महीने रखा है, उसके बाद जाके इन्होंने अंडे दिए हैं। तो गाइस आपको भी थोड़ा टाइम लगाना पड़ेगा। अगर आप टाइम इनको देंगे तो जब जाके पेयर बनाएंगे। अभी मैंने तकरीबन इनको 20 दिन से अलग करा हुआ था, इसको फीमेल को इधर रखा हुआ था और मेल को इधर रखा हुआ था। आपको मैंने वीडियो भी दिखाई थी। तो गाइस मैं आपको बताया था कि ये पट्टे भी मैंने इधर रखे हुए हैं और मैंने मेल और फीमेल को काफ़ी टाइम अलग रखा है 20 दिन। आपने वीडियो नहीं देखी तो आप वाली वीडियो भी देख लें। और उसके बाद जाके मैंने इनको अभी मिलाया है, क्योंकि मेल जो है बहुत मार रहा था फीमेल को। असल में कॉकटेल जो है लड़ाई वगैरह करते हैं, तो मेल जो है काफ़ी गुस्से वाला है इसका, और ये फीमेल को भी बहुत मार रहा था। तो इसलिए मैंने इसको जो है अलग करा था। अब इंशाल्लाह इनका सही पेयर बनेगा और इसमें स्टिक वगैरह इंशाल्लाह मैं कल लगा दूंगा। तो इसका सीज़न भी है अभी। तो व्यूअर्स आज की वीडियो का टॉपिक मेरा यही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।